दोस्तों हर साल करीब ट्रेनों में से करोड़ों रुपए के तकिया, कंबल और तौलिया चुराकर लोग अपने साथ घर ले आते हैं, लेकिन रेलवे में चोरी करते हुए पकड़े जाने पर आपको क्या सजा मिलेगी जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। दोस्तों अक्सर ट्रेन के एसी कोच में सफर करने के दौरान लोग तकिया, कंबल, चद्दर, फेस टॉवेल दिए जाते हैं, जिसमें लोगों को कुछ सामान पसंद आ जाता है और लोग चुपके से अपने साथ बैग में रखकर घर ले जाते हैं। लेकिन यह एक चोरी है और रेलवे के सामान चुराने कानूनी रूप से गलत है और रेलवे प्रॉपर्टी एक्ट 1966 के तहत आप पर कार्रवाई भी हो सकती है और इसमें आपको 5 साल तक की जेल भी होगी। क्या आपको ट्रेन में सफर के दौरान ट्रेन के चद्दर, तकिया, कंबल या फेस टॉवेल में से कौन सी चीज सबसे ज्यादा अच्छी लगती है? कमेंट में लिखकर जरूर बताएं।